आपको बताऊँगा चीट कोड। तो गाइस पहले मैं आपको चीट कोड बताने वाला हूँ हेलीकॉप्टर का। तो गाइस हेलीकॉप्टर का 8000 गाइस आप ये देख सकते हैं हेलीकॉप्टर हम लोग का आ चुका है। अब हम लोग आपको बताने वाले हैं कि थार का। तो गाइस थार का है 9090 देख सकते हैं हम लोग की थार आ चुकी है। और गाइस हम लोग यही कलर में यूज़ कर सकते हैं। हम लोग इसके सारे बहुत सारे कलर जैसे ब्लैक हो गया गाइस, वाइट हो गया। और गाइस आज हम लोग मंगाने वाले हैं अब स्कॉर्पियो। तो भाई स्कॉर्पियो के 2 नंबर है और मैं बताऊँगा पहले नंबर इसको 44। अगर आपको 3x4 का दबाना होगा और जैसे मैं आपको 3 का दबाना होगा गाइस हम लोग का हो जाएगा 2 बस हम लोग इसमें कलर भरेंगे जैसे ब्लैक हो जाएगा। और गाइस मैं आपको एक कलर बताने वाला हूँ जो बहुत अच्छा है। गाइस उस कलर का नाम है RGB। देख सकते हैं गाइस हम लोग के पास हो गई है कारें 3 और हेलीकॉप्टर। गाइस आपको वीडियो अच्छा लगा लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय।